जटायु पक्षी आए अयोध्या। कौन है ये जटायु और कौन आया था अयोध्या, आइए जाने। रामायण में वर्णित जटायु पक्षी तो सभी को याद है। जब रावण सीता का हरण करके लंका भाग गया, उस समय जटायु ने उनका रास्ता रोक लिया। अनेक प्रयत्नों के बावजूद अंत में जटायु रावण को नहीं रोक सके। रावण ने उसका एक पंख भी काट दिया। लालमोहन बाबू के शब्दों में, बड़ा पक्षी वास्तव में कहाँ रहता है, यह कोई नहीं जानता। कई लोग कहते हैं कि वे राम के वंशज हैं और इस बार जटायु अयोध्या में दिखाई दिए। नेट पर वायरल तस्वीरें और वीडियो मिल सकते हैं।